So let's move to the chemical properties of S block elements. So chemical properties, may we were discussing about their reducing agent, that they are the good reducing agent. So reducing agents kaun se hote hain? They itself get oxidized. Okay. जो दूसरों की रिडक्शन करते हैं और खुद जो है वो क्या हो जाते हैं, ऑक्सीडाइज्ड हो जाते हैं. एंड इफ वी सी द कंसेप्ट ऑफ ऑक्सीडेशन, तो ऑक्सीडेशन इज नथिंग बट द लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन. तो इलेक्ट्रॉनिक कंसेप्ट के अकॉर्डिंग आप देखो तो ऑक्सीडेशन क्या है, इलेक्ट्रॉन्स का लॉस होना. तो ये मेटल्स जो हैं अल्कलाइन अर्थ मेटल्स, दे विल बी गिविंग टू इलेक्ट्रॉन्स एंड दे विल बी फॉर्मिंग अ कैटायन कॉल्ड M2 पॉजिटिव, राइट. So they are very good reducing agent as compared to the group 1 elements also, right? They are very, very strong reducing agent and they have maximum tendency to form divalent cation, right? Coming to the next is their reaction with oxygen. Oxygen ke saath, you know, they will be reacting with oxygen in order to give the normal oxide, and here the normal oxide will be MO. Because if you see, metal is having the 2 positive charge, oxygen is having 2 negative charge, that will cancel out each other. And in general, they will be giving you the normal oxide, that is MO. But the last member, the barium and the radium, they will be forming the superoxides. Jo last wale do members hain, wo kya banayenge? Superoxides banayenge with a general formula of MO2. Okay, right. So if we take the example, so agar aap example mein beryllium ka le lo koi bhi oxide, beryllium plus oxygen, it will be giving you BeO. ओके. एंड सिमिलरली इफ यू आर टेकिंग बेरियम, तो बेरियम मैंने अभी आपको बताया है, इट इज गोइंग टू गिव यू द सुपर ऑक्साइड्स BaO2. ओके, बट हेयर इफ वी आर गोइंग टू डू द रिएक्शन ऑफ बेरिलियम, बेरिलियम बिकॉज इट इज वेरी वेरी स्मॉल इन साइज, ज्यादा रिएक्टिव नहीं है, ठीक है, ऑक्सीजन के साथ. एंड यू शुड बी टेकिंग इट इन द पाउडर्ड फॉर्म. जो बेरिलियम है आपने उसको किस फॉर्म में लेना है, पाउडर्ड, फाइनली डिवाइडेड फॉर्म में लेना है. ओके, एंड यू हैव टू रिएक्ट और हीट इट अबव 600 डिग्री सेल्सियस, ओनली देन द रिएक्शन ऑफ बेरिलियम विद वाटर इज पॉसिबल. ओके, द सेकेंड वन मैग्नीशियम, इट बर्न्स ऑन हीटिंग, ठीक है. तो मैग्नीशियम भी जो है वो रिएक्टिविटी कम ही शो करेगा, जब आप उसको स्ट्रांगली हीट करोगे वो तभी रिएक्ट करेगा, क्योंकि फर्स्ट टू मेंबर्स हैं तो थोड़ा सा एनोमलस बिहेवियर आ जाता है यहाँ पर. बट जो बाकी मेंबर्स हैं आपके, कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम, ओके, दे विल बी रिएक्टिंग एट अ वेरी वेरी हाई स्पीड. नेक्स्ट इज फॉर्मेशन ऑफ हाइड्रोक्साइड्स. अगेन हाइड्रोक्साइड्स बनाने हैं हमने, तो हाइड्रोक्साइड्स विल बी फॉर्म्ड व्हेन द मेटल इट इज गोइंग टू रिएक्ट विद द वॉटर एंड कॉरेस्पॉन्डिंग द हाइड्रोक्साइड्स विल बी देयर. Now here MgOH twice, magnesium hydroxide, that is also known as milk of magnesia. Okay, so as antacid आप इसको लेते हो, but again there is one anomalous behavior for both the beryllium and magnesium. Beryllium जो है वो water के साथ react नहीं करता है, it is very unreactive with the water. Okay, or you can say it has no action with the water. बट सेकेंडली द मैग्नीशियम, मैग्नीशियम जो है वो रिएक्ट कर जाता है विद द स्टीम, बॉइलिंग वाटर या स्टीम के साथ रिएक्ट करता है इन ऑर्डर टू गिव द मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, दैट इज मिल्क ऑफ मैग्नीशिया. ओके, तो हर बारी हम इसी की एनोमली करेंगे बेरिलियम की, राइट. कमिंग टू द थर्ड इज फॉर्मेशन ऑफ हाइड्राइड्स. तो हाइड्राइड्स बनाएंगे मेटल्स के, जैसे उनके MH बने थे. ओके, सो हेयर द मेटल हाइड्राइड्स विल बी हैविंग द जनरल फॉर्मूला ऑफ MH2.
Where the beryllium, it is not going to form any of the hydrides. Beryllium नहीं बनाएगा क्योंकि size छोटा है, ionization energy ज़्यादा है. Okay? So when metal is heated with hydrogen, so it is going to give you hydrides. Is this clear, beta? But beryllium के hydrides जो हैं वो indirectly prepare किए जा सकते हैं using the lithium aluminium hydride. As a strong reducing agent, okay? तो अगर आप beryllium chloride की reaction करते हो with ether, so it will be giving you beryllium hydride along with lithium chloride and along with AlCl3. So this is the indirect way of preparing its hydrides. Okay? So indirectly we are going to reduce it with lithium aluminium hydride. This is lithium aluminium hydride. So beryllium hydride milenge, LiCl lithium chloride and aluminium chloride will be there, and the reaction will be proceed in the presence of ether. Okay, similarly the hydride with calcium, the hydride of calcium is also known as hydrolith. It is also known as hydrolith that actually readily reacts with water and it forms a hydroxide. और ये आपको क्या देता है? कैल्शियम के हाइड्रोक्साइड देता है. ओके, तो कैल्शियम का हाइड्राइड जो है वो वाटर के साथ रिएक्ट करके इट विल बी गिविंग यू कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एंड हाइड्रोजन गैस विल बी लिबरेटेड इन दिस प्रोसेस. Now, if we are concerned with the structure of beryllium hydride, तो अगर हम beryllium hydride का structure देखें, ये जो आपका BeH2 बना है, like I told you that ordinary conditions पे हम beryllium hydride नहीं form होता है, okay? But since with the reduction method, it has formed. So what can be the its structure? तो इसका जो structure आता है, that is actually a polymeric structure. Okay, it is having a polymeric structure where the beryllium and the hydrogen, they are involved in the bonding like this. Okay, so ye aise jo hai wo bonding mein involved hai. So this is the polymeric structure. Polymer ki form mein hai, ek single structure nahi exist karta hai, discrete structure nahi hai. Okay, so ऐसे एक चेन बनी हुई है यहां पर. नाउ हाउ दिस स्ट्रक्चर इट एक्चुअली एग्जिस्ट. इफ यू सी द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ बेरिलियम, दैट इज 1s2 2s2. ओके, दैट मींस हियर द 2p ऑर्बिटल्स दे आर एम्प्टी. 2p ऑर्बिटल्स खाली हैं. तो अगर मैं इसका ऑर्बिटल कंसेप्ट के अकॉर्डिंग देखूं, so I can shift this one electron to the 2p orbitals. Now it is having 2 electrons for the bonding. तो इन जनरल हम क्या कहते हैं कि जो बेरिलियम है वो दो हाइड्रोजन के साथ जो है वो बॉन्डिंग कर सकता है. ओके, बिकॉज इट इज हैविंग 2 वैलेंस इलेक्ट्रॉन. तो दो हाइड्रोजन लग गए, एक हाइड्रोजन ने दिया एक बेरिलियम ने दिया, सिमिलरली एक हाइड्रोजन ने दिया एक बेरिलियम ने दे दिया इलेक्ट्रॉन. ओके, सो इन दिस वे द बॉन्डिंग ऑफ बेरिलियम विद द हाइड्रोजन कैन बी एक्सपेक्टेड. नॉर्मल स्ट्रक्चर हम ऐसे एक्सपेक्ट कर रहे थे. ओके, बट सिंस इन दिस स्ट्रक्चर द ऑक्टेट इज नॉट कम्प्लीट. ओके, एंड द स्ट्रक्चर इट एग्जिस्ट इन इट्स पॉलीमेरिक फॉर्म. तो ये स्ट्रक्चर हम कैसे अज्यूम कर सकते हैं? अब बेरिलियम के पास तो कुछ और इलेक्ट्रॉन्स नहीं है. बेरिलियम इज नॉट हैविंग एनी फर्दर इलेक्ट्रॉन्स दैट इट कैन शेयर विद द नेक्स्ट बेरिलियम और विद द नेक्स्ट हाइड्रोजन एटम. देखिए ना, यहाँ पर ये बेरिलियम जो है इन दो हाइड्रोजन के साथ लग गया, तो ये दो हाइड्रोजन के साथ वो कैसे अटैच होगा? ओके, the question is this, now how it is going to attach with these two bridge hydrogen. ye jo upar wale hydrogens hai hum inko kya kehte hain? bridge hydrogens keh rahe hain. okay, so the bonding that actually occurs in these is they are the centered bond. Okay, these are the three centered bonds.
थ्री सेंटर्ड बॉन्ड्स कैसे होते हैं? दे आर द टाइप ऑफ बॉन्ड इन विच द थ्री एटम्स दे आर एक्चुअली बॉन्डेड टू ईच अदर और दे आर ज्वाइंट टू ईच अदर। देखो यहां पर मेरे तीन सेंटर्स कौन से हैं? सी इफ आई टॉक अबाउट दिस बेरिलियम, तो इस बेरिलियम ने इस हाइड्रोजन के साथ दोनों के साथ कोवलेंट बॉन्ड बना दिया, तो फिर ये वाले जो बॉन्ड्स हैं ये कहां से आए होंगे? दीज बॉन्ड्स दे आर एक्चुअली फॉर्म्ड बाय द थ्री सेंटर्ड बॉन्ड। जहां पर व्हाट इज गोइंग टू बी हैपन नाउ हेयर, हेयर दिस हाइड्रोजन इज एक्चुअली फॉर्मिंग, ये वाला जो हाइड्रोजन है, सिंस दिस बेरिलियम इज हैविंग वेकेंट पी ऑर्बिटल, इस बेरिलियम के पास पी ऑर्बिटल्स वेकेंट है, इस वाले बेरिलियम के पास भी पी ऑर्बिटल्स वेकेंट है, ओके, दिस हाइड्रोजन इज हैविंग वन इलेक्ट्रॉन, तो ये जो एक हाइड्रोजन है ये इन दोनों के बीच में क्या बन रहा है? एक सेंटर बन रहा है एंड इट इज ज्वाइनिंग दीज बोथ बेरिलियम। ओके, तो आपकी एक बॉन्ड के साथ तीन सेंटर्स जो हैं वो ज्वाइंट हो गए हैं, दो बेरिलियम और एक हाइड्रोजन। इन दिस वे द बॉन्डिंग कैन बी एक्सपेक्टेड इन द केस ऑफ बेरिलियम हाइड्राइड। ओके, सो इस तरह के बॉन्ड को हम थ्री सेंटर्ड बॉन्ड कहते हैं, वेयर द बेरिलियम हाइड्रोजन एंड बेरिलियम दे आर एक्चुअली अटैच्ड इन दिस बॉन्ड टाइप। हाँ जी, क्लियर हुआ बेटा? तो एक तरह का थ्री सेंटर्ड बॉन्ड जो है वो एग्जिस्ट करता है बिटवीन द ब्रिजिंग एटम, ओके, द ब्रिजिंग हाइड्रोजन एटम दैट आर एक्चुअली ब्रिजिंग दीज टू बेरिलियम एटम्स। ओके, क्लियर बेटा? हाँ जी, क्लियर है? राइट, सो सेम स्ट्रक्चर वी विल बी डिस्कसिंग इन द पी ब्लॉक एलिमेंट, जहां पर हम डाइबोरिन स्टडी करेंगे, तो वहां पर स्ट्रक्चर जो है वो हम डिस्कस करेंगे। थ्री सेंटर्ड बॉन्ड का। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट इज रिएक्टिविटी विद हैलोजन, तो सेम प्रॉपर्टीज हम डिस्कस कर रहे हैं वाटर के साथ, ऑक्सीजन के साथ, हाइड्रोजन के साथ एंड देन इज हैलोजन। तो ये चार प्रॉपर्टीज आपके सिलेबस में हैं। So whenever the metals they are going to react with the halogens, halogen acids के साथ ले लेते हैं, जैसे HCl है, तो you will be getting MX2, ठीक है जी? So in the same way the reactivity will be there with the halogens, तो ये they will be forming MX2 compounds, right? So similarly beryllium जो है again थोड़ा anomalously behave करेगा, तो बेरिलियम ऑक्साइड को जब आप कार्बन और क्लोरीन में डालोगे, ओके, सो रिएक्टिविटी ऑफ बेरिलियम ऑक्साइड विद कार्बन एंड क्लोरीन एट 1073 केल्विन, सो देन ओनली इट इज गोइंग टू फॉर्म द बेरिलियम क्लोराइड अलोंग विद कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है? तो इन ऑल दीज केसेस यू कैन सी द बेरिलियम इट इज बिहेविंग एनोमलसली, राइट? हाँ जी, क्लियर है बेटा? सो इफ वी सी जनरली द प्रॉपर्टीज ऑफ ऑल दीज एलिमेंट्स, तो अगर हम ऑक्साइड्स की प्रॉपर्टीज देखें, हाइड्रोक्साइड्स की प्रॉपर्टीज देखें, तो जो बेरिलियम के ऑक्साइड हैं दे आर कोवलेंट, यू ऑलरेडी नो बेरिलियम ऑक्साइड्स जो हैं दे आर कोवलेंट इन करेक्टर बिकॉज ऑफ द स्ट्रॉन्ग पोलराइजेशन पावर, ओके, तो इनके जो मोस्टली कंपाउंड्स होंगे वो कोवलेंट होंगे, बट जो ऑक्साइड्स बाकियों के हैं दे आर आयनिक, right? And this strength of the basic character, basic strength of the oxide, it will increase when you move from beryllium to barium. ठीक है, नीचे आते आते जो basic strength है electron देने की tendency जो है वो increase हो जाएगी, right? Similarly for the hydroxides again, जैसे जैसे आप नीचे आओगे तो the basic strength for the hydroxide it will keep on increasing, right? Now there are some of the anomalies for the halides with the beryllium, जो मैंने अभी आपको बताया है कि जैसे beryllium oxide जो है वो covalent है, ऐसे ही beryllium के जो fluorides हैं या halides हैं, okay, they are also covalent in nature. Beryllium oxides they are covalent in nature. Similar way the beryllium halides they are covalent in nature.
कोवेलेंट कलेक्टर अगेन ड्यू टू हाई पोलराइजिंग पावर, पॉजिटिव चार्ज ज्यादा है, आयनाइजेशन एनर्जी कम है. ओके, बाकियों के जो फ्लोराइड्स हैं दे आर इनसॉल्युबल इन वाटर बट विद द एक्सेप्शन ऑफ BeF2, वेयर द BeF2 इट कैन बी सॉल्युबल इन वाटर वेरी वेरी इजीली. दिस इज वाटर सॉल्युबल. बट जो बाकियों के हैलाइड्स हैं जैसे MgCl2 है, ओके, दे आर नॉट वाटर सॉल्युबल. राइट, तो यहां पर अगेन आप स्मॉल साइज की बात करोगे, स्मॉल साइज है तो वो इजिली वाटर को क्या कर रहा है, हाइड्रेट कर रहा है. हाइड्रेशन एनर्जी जो है वो ज्यादा निकल रही है बेरिलियम के केस में. राइट, ओके, हां जी बेटा, यहां तक क्लियर हुआ है. एंड वन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी फॉर द कैल्शियम क्लोराइड, कैल्शियम क्लोराइड इट कैन एक्ट एज अ डीहाइड्रेटिंग एजेंट. तो आपसे पूछ सकते हैं व्हाट कैन बी द बेस्ट डीहाइड्रेटिंग एजेंट इन द ग्रुप टू एलिमेंट्स, तो दैट कैन बी कैल्शियम क्लोराइड बिकॉज कैल्शियम क्लोराइड हैज हाई अफिनिटी फॉर द वॉटर. तो ये बहुत ईजिली जो है वो वॉटर के साथ कंबाइन कर जाता है. ओके, सो दैट्स वाई इट इज हैविंग हाई अफिनिटी फॉर द वॉटर. राइट, दे कैन बी यूज एज डिहाइड्रेटिंग एजेंट. यानी कि आपने पानी का रिमूवल करना है किसी चीज में से तो आप कैल्शियम क्लोराइड डालो, वो कैल्शियम जो है, कैल्शियम क्लोराइड जो है इट विल अट्रैक्ट और इट विल बी फॉर्मिंग द बॉन्ड्स विद द वॉटर मॉलिक्यूल. ठीक है, तो जो आपका वॉटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन की फॉर्म में ये कंपाउंड जो है वो बाहर आ जाएगा. ओके, नाउ अगेन कमिंग टू द स्ट्रक्चर ऑफ BeCl2, अगर हम यहाँ पर अब BeCl2 का स्ट्रक्चर देखें तो अगेन दिस स्ट्रक्चर इज शोइंग डिफरेंट arrangement in the solid and the vapor state. Structure of BeCl2. अगर मैं इस structure को solid state में visualize करूं, okay? In the solid state, the structure is like this. Again, beryllium है यहाँ पर, chlorine है here. Again, there is beryllium, there is chlorine. Okay? But the type of bonds that they are forming, the type of bonds they are forming here, they are the coordinate bonds. ठीक है, इनके बीच में कौन से bonds बन रहे हैं, coordinate bonds जो हैं, they are formed actually. Right? So similarly आप यहाँ पर दूसरे बना सकते हो. So chlorine being the electronegative species, ठीक है, it is having more electrons. लुइस बेस की तरह बिहेव कर सकता है सीएल नेगेटिव की फॉर्म में. ओके, सो क्योंकि इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं, ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स हैं, सो इट कैन इजीली गिव दीज इलेक्ट्रॉन्स टू द बेरिलियम एंड दैट्स व्हाई इट इज इन्वॉल्व्ड इन द कोऑर्डिनेट बॉन्ड फॉर्मेशन. ठीक है, तो ये जो मैंने बनाए हैं, दिस इज BeCl2, दिस इज नॉर्मल बॉन्ड एंड this is actually the coordinate bond that is formed here. Now initially if I talk about this polymer structure, so is polymer structure mein har ek beryllium jo hai that is sp3 hybridized. Okay, each beryllium atom is sp3 hybridized in this polymeric structure. Tetrahedral bonds hai na char. Theek hai, to tetrahedral arrangement ke karan jo bond angle hona chahiye tha that should be 109, but actually that is less from 109, that is 98. ओके, तो यहाँ पर टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट है, sp3 हाइब्रिडाइजेशन है, बट स्टिल द बॉन्ड एंगल इज 98 ड्यू टू द स्टीरिक हिंड्रेंस फैक्टर्स. ओके, एंड सेकेंडली दिस कंपाउंड इट एग्जिस्ट एज डाइमर. अब ये डाइमर स्ट्रक्चर में भी एग्जिस्ट करता है, वेयर आई विल बी टेकिंग वन सच एग्जाम्पल ऑफ डाइमर. तो अगर मैं इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसे रिड्यूस कर दूं, दोबारा ही बना देते हैं. See, if the structure is reduced like this, where I am taking only beryllium atom at this side, okay, and here the two chlorine, yahan par isne diya aur yahan par isne. So this is the structure of the dimeric form of beryllium chloride, right? So ye ek tarah se kya bana raha hai, dimeric structure hai. Now you can see here the beryllium atom is involved in the three bond formation. तो तीन क्लोरीन जो है वो एक बेरिलियम के साथ अटैच्ड हैं, सो दैट्स व्हाई द हाइब्रिडाइजेशन इट विल बी चेंज्ड टू sp2 हाइब्रिडाइजेशन नाउ.
ओके सो जो पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर है इट कैन डीकम्पोज इनटू द डाइमेरिक स्ट्रक्चर, और ये डाइमेरिक स्ट्रक्चर्स जो हैं ये वेपर स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं, नॉट इन द सॉलिड स्टेट. दिस वेपर स्टेट स्ट्रक्चर विच ऑन फर्दर डीकम्पोजिशन एट 1000 केल्विन, अगर आप इस स्ट्रक्चर को और ज्यादा हीट करोगे, ठीक है, एट दी 1000 केल्विन दिस स्ट्रक्चर इट विल कन्वर्ट इट इंटू अ सिंपल मोनोमेरिक स्ट्रक्चर. सो दिस इज अ मोनोमर यूनिट दैट वी ऑब्टेन्ड हियर, एंड यू कैन क्लियरली सी हियर द लीनियर स्ट्रक्चर इज फॉर्म्ड हैविंग द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ sp. तो आप देख सकते हो कि बेरिडियम क्लोराइड का जो स्ट्रक्चर है इट कैन एग्जिस्ट एज sp3 हाइब्रिडाइज्ड, sp2 एंड sp हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है. तो डाइमेरिक और मोनोमेरिक फॉर्म्स जो हैं ये इसकी वेपर स्टेट में एग्जिस्ट करेंगे, एंड द सॉलिड स्टेट द पॉलीमेरिक फॉर्म विल बी देयर. हां जी बेटा, एनी डाउट, एनी डाउट टू एनीवन यू कैन आस्क. क्लियर है यहां तक? इज इट क्लियर टिल नाउ? ओके, कमिंग टू द नेक्स्ट, अगेन इट इज द एनोमलस बिहेवियर ऑफ बेरिलियम. तो जैसे आपने लिथियम का एनोमलस बिहेवियर किया था वैसे ही बेरिलियम का एनोमलस बिहेवियर है. नाउ अगेन द एनोमली पॉइंट्स आर सेम, ठीक है. क्यों एनोमलस बिहेवियर शो करते हैं? क्योंकि साइज छोटा है. ओके, दे आर हैविंग स्मॉल साइज, साइज छोटा होने के कारण हाई पोलराइजेशन पावर है, पॉजिटिव फील्ड ज्यादा है, पॉजिटिव चार्ज ज्यादा है, जिसके कारण ये अट्रैक्शन जो है एनायन को जल्दी अट्रैक्ट कर लेते हैं अपनी तरफ एंड उसकी पोलराइजेशन कर देते हैं. सो हाई पोलराइजेशन पावर, आयनाइजेशन एनर्जीज की वैल्यूज कम हो जाती हैं. ओके, दे आर नॉट हैविंग डी ऑर्बिटल्स, तो एब्सेंस ऑफ द डी ऑर्बिटल्स, सो ऑल दीज थिंग्स दे आर द एनोमलस पॉइंट्स ऑफ व्यू. तो जैसे लिथियम का किया है वैसे ही सेम पॉइंट्स है इसके भी एनोमली के. और क्या क्या पॉइंट्स है बेटा? व्हाट कैन बी द अदर ऑब्जर्वेशंस? जैसे हमने उसमें पढ़ा था कि जो लिथियम है डेट इज हार्ड और बाकी जो है वो सॉफ्ट है, जैसे सोडियम इट कैन बी इजिली कट विद नाइफ. सो इन द सेम वे हेयर ऑल्सो द बेरिलियम इज हार्ड पर बाकी जो है दे आर सॉफ्ट. ओके, बेरिलियम जो है वो ऑक्सीजन के साथ वेरी वेरी हाई टेम्परेचर पे रिएक्ट कर रहा है, और वो भी कौन से कंपाउंड बनाता है? कोवलेंट कंपाउंड बनाता है. यस, फ्लेम कलर्स नहीं देता है कोई भी, ठीक है. हमने पढ़ा था ना बेरिलियम और मैग्नीशियम कोई भी फ्लेम कलर नहीं देते हैं, बट बाकी जो है वो फ्लेम कलर दे रहे हैं, राइट. एंड इफ आई टॉक अबाउट द नेचर ऑफ द बेरिलियम ऑक्साइड, बेरिलियम के ऑक्साइड्स जो हैं दे आर एम्फोटेरिक इन नेचर, दैट मींस दे कैन बिहेव बोथ एज एसिड्स एंड बेसिस, ठीक है. तो मेटल्स नॉन मेटल्स की तरह दोनों की तरह वो बिहेव कर सकते हैं जो बेरिलियम के ऑक्साइड्स हैं, बट बाकियों के जो ऑक्साइड्स हैं जैसे आप मैग्नीशियम का ऑक्साइड पढ़ते हो MgO, दैट इज बेसिक इन नेचर, ठीक है. बट बेरिलियम के जो ऑक्साइड्स हैं दे आर एम्फोटेरिक, राइट. हमने बेरिलियम के कंपाउंड्स पढ़े हैं वो कोवलेंट है, पर बाकियों के जो कंपाउंड्स हैं दे आर आयनिक. ओके, राइट बेटा. सो दीज आर सम ऑफ द पॉइंट्स ऑफ एनोमलीज दैट वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट द बेरिलियम एंड द अदर मेंबर्स ऑफ द ग्रुप. तो जैसे हमने लिथियम के किए हैं वैसे ही इनके हैं. नाउ कमिंग टू द लास्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, That is the diagonal relationship जो आप already पढ़ के आए हुए हो. Okay, so this is just a sort of revision for the diagonal relationship. तो जब आपने वहां पर पढ़ा है periodicity में तब आपको clear नहीं हुआ होगा ज्यादा. Okay, because उस point पे हमने beryllium, lithium इनकी in detail properties नहीं study की थी, ठीक है. हमने general concepts study किए थे, general properties सबकी discuss की थी, but here yes we can see कि हमारे पास ग्रुप वन, ग्रुप टू, ग्रुप थ्री, ग्रुप फोर के जो एलिमेंट्स हैं वो कैसे बिहेव कर रहे हैं नॉर्मली. ओके, सो हेयर इफ आई टॉक अबाउट लिथियम, बेरिलियम, बोरोन एंड हेयर इज कार्बन, और नीचे आपका आ जाएगा सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और कार्बन के नीचे सिलिकॉन. तो अभी हमने डायगोनल रिलेशनशिप में क्या पढ़ते हैं कि ये जो एलिमेंट्स हैं ये अपने ग्रुप के साथ रिजेंबल नहीं करते हैं. जैसे लिथियम है वो सोडियम के साथ रिजेंबल नहीं कर रहा, बेरिलियम जो है वो मैग्नीशियम के साथ रिजेंबल नहीं कर रहा. लिथियम की प्रॉपर्टीज किसको मैच कर रही हैं?
मैग्नीशियम को, ओके बेरिलियम की प्रॉपर्टीज किसको मैच कर रही हैं, एल्यूमिनियम की। सिमिलरली बोरोन की प्रॉपर्टीज किसको मैच कर रही हैं, सिलिकॉन को। सो दिस इज द डायगनल रिलेशनशिप इन केस ऑफ सर्टेन एलिमेंट्स। नाउ व्हाई दे आर एक्चुअली रिलेटेड डायगनली, वो क्यों अपने मेंबर्स के साथ रिलेटेड नहीं है, जो डायगनल रिलेशनशिप है वो क्यों फॉर्म करते हैं, बिकॉज देर आर सर्टेन ट्रेंड्स That increases along this side or decreases this side, ठीक है। जैसे आपका रेडियस है वो नीचे आते आते इंक्रीज हो जाता है, इधर जाओगे तो डिक्रीज कर जाएगा। आयनाइजेशन एनर्जी इधर को इंक्रीज होगी, इधर को डिक्रीज कर जाएगी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगेन इधर को इंक्रीज करेगी, इधर को डिक्रीज कर जाएगी। सो वेन यू मूव डायगनली, जब आप डायगनली मूव करोगे, वॉट विल हैपन, दीज बोथ प्रॉपर्टीज दे विल कैंसल आउट ईच अदर वेन यू विल बी मूविंग डायगनली, ओके। तो डायगनल रिलेशनशिप में क्या होता है, जो प्रॉपर्टीज हैं ये दोनों कैंसिल आउट कर जाती हैं, एंड द एलिमेंट्स दे रिजेंबल द एलिमेंट दैट इज प्रेजेंट ऑन द डायगनल वन। तो जो भी लिथियम की प्रॉपर्टीज हैं वो दोनों साइड से नलिफाई होके ये किसको रिजेंबल कर रहा है, मैग्नीशियम को रिजेंबल कर रहा है, ओके। दिस इज ऑल अबाउट द डायगनल रिलेशनशिप, राइट बेटा? एनी डाउट टू एनीवन, यू कैन आस्क। तो फॉर द डायगनल रिलेशनशिप ऑफ लिथियम विद मैग्नीशियम, यू कैन सी बोथ ऑफ देम दे इवॉल्व हाइड्रोजन व्हेन रिएक्ट विद वाटर। तो जब भी आप लिथियम की रिएक्शन करोगे विद वाटर, और जब आप मैग्नीशियम की रिएक्शन करोगे विद वाटर, so in both these cases the hydrogen gas will be released. So दोनों cases में जो hydrogen gas है that will be released, okay, but that is not released with the other members. जो बाकी members है वो नहीं release करते हैं, ठीक है। और अगर आपने lithium की anomaly पढ़ी थी तो उसमें मैंने बताया था कि lithium जो है वो nitrogen के साथ readily combine कर जाता है, lithium nitride देता है। similarly magnesium भी जो है वो nitride देता है। राइट, ओके।